गाइस ये मैकबुक प्रो 82141 है। ये डेढ़ में था। ये इसका SSD शॉर्ट था, तो SSD रिप्लेसमेंट हो गया है 512 GB का। ये अभी ऑन भी हो गया है। ऑन होने के बाद कस्टमर को दे रखा था हमने, तो कस्टमर का थोड़ा प्रॉब्लम आ रहा था, तभी पासवर्ड मांग रहे। तो बैटरी चार्ज नहीं ले रहा था, तो पर बैटरी चार्ज हो रहा है। अभी 21 से 24 हो गया है। कस्टमर से अभी पासवर्ड लेकर फिर इसको चेक करेंगे।